सितंबर 29, 2022 WHO यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के डायरेक्टर मीडिया के सामने आके एक अलर्ट जारी करते हैं। उस स्टेटमेंट कहता है कि इंडिया से एक्सपोर्ट हुई 4 कप सिरप से वेस्ट अफ्रीकन नेशन गैम्बिया में 66 बच्चों के डेथ होती है। इस न्यूज़ बाहर आते ही इंटरनेशनल लेवल पे इंडिया का बहुत क्रिटिसिज्म भी होता है। बोला जाता है कि इन सिरप्स में डाईइथाइलिन ग्लाइकोल पाया गया है, विच कैन कॉज किडनी इंजुरी, abdominal पेन, वॉमिटिंग, डायरिया, हेडेक, सीवियर रीनल इंजुरी। इंटरेस्टिंगली इस चारों ड्रग्स को हरियाणा का एक फार्मास्यूटिकल कंपनी मेडन फार्मा ने बनाया है। फ्रोमथैलिन ओरल सॉल्यूशन, कोफेक्समालिन बेबी कप सिरप, मेक ऑफ बेबी कप सिरप, माँ ग्रिफ एंड कोल्ड कप सिरप। These are those 4 alleged cup syrups. एक्चुअली इंडिया में फूड एंड ड्रग्स में डाईइथाइलिन ग्लाइकोल यूज़ करना अलाउड नहीं है। तो इस कंपनी को इन ड्रग्स यूज़ करने का अथॉरिटी कहाँ से मिला अभी तक पता नहीं है। इस इशू को पूरा स्टडी करने के लिए हेल्थ मिनिस्ट्री 4 लोगों के एक एक्सपर्ट कमेटी भी बनाया है, विच इंक्लूड्स डॉक्टर YK गुप्ता, डॉक्टर प्रज्ञा D यादव, डॉक्टर आरती बाल, AK प्रधान। आप लोग सोच रहे होंगे ऐसा कैसा हो सकता है, हम किसी भी मेडिसिन को एक्सपोर्ट करने से पहले चेक नहीं करते क्या? इसके लिए कोई भी बॉडी नहीं है क्या? इंडिया में DCGI इसी काम के लिए है, विच रेगुलेट्स एंड अप्रूव्स ड्रग्स, और ड्रग कंपनीज को लाइसेंस भी यही देता है। और एक बॉडी है CDSCO, सेंट्रल ड्रग्स स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन, विच रेगुलेट्स इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट ऑफ ड्रग्स। इतने सारे रेगुलेटरी बॉडीज होने के बाद भी समटाइम्स मिस्टेक्स हो जाते हैं, लेकिन यही मिस्टेक्स बहुत लोगों के जान भी ले रहे हैं। इंटरनेशनल लेवल पे इंडिया के इमेज खराब कर रहे हैं। थोड़े लोग इसको इंडिया के अगेंस्ट कॉन्स्पिरेसी भी बोलते हैं। कंपनीज को गवर्नमेंट के गाइडलाइंस को फॉलो करने चाहिए। इस गाइडलाइंस के साथ खुद के थोड़ा मॉरल रेस्पॉन्सिबिलिटीज भी फॉलो करना चाहिए। अभी तो हरियाणा के मेडन फार्मा के मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को बंद किया गया है। बाकी इसके बारे में आपका क्या ओपिनियन है? पुट इट इन द कमेंट बिलो।